अगर आपके भी फ़ैन रेगुलेटर स्विच बोर्ड के अंदर आपको इस तरह का जॉइंट नज़र आता है, जो कि कंपलसरी हर स्विच बोर्ड के अंदर आता है इस तरह का जॉइंट, अगर आपको ये रिमूव करना है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वायर को खोलना है और यहाँ से आपको ये जो लूप वायर दिख रहा है जो कि सभी स्विच के अंदर देखने को मिल रहे हैं, इसमें से इस लूप वायर को यहाँ से रिमूव कर देना है और यहाँ पर क्या करना है, आपको ये जो लाइन है इसको निकालना है और यहाँ से आपको इस लाइन के अंदर कनेक्शन दे देना है। इसको यहाँ पर कनेक्शन देने के बाद इस लाइन को आपको यहाँ पर कनेक्शन दे देना है, यानी कि स्विच के ऊपर वाले हिस्से में। अब ये जो वायर बचा है, इस वायर को आप इसके अंदर फिर से इस तरह से आपको कनेक्शन दे देना है। वायरिंग रिमूव भी हो गई है और कहीं पे जॉइंट भी नज़र नहीं आ रहा है